राम भक्तों, आज की अध्याय हम शुरू करते हैं। रामचरितमानस अयोध्या कांड अध्याय नंबर 402 और 403। भक्तों, संपूर्ण कथा ध्यान पूर्वक सुने करते हैं। सियापति रामचंद्र भगवान की जय, उमापति महादेव की जय, सतगुरुदेव भगवान की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बोले बचन राम नयन गर शील सने सरल सुख सागर, तात प्रेम बस जानी कादरऊ समुझी हृदय परिणाम उछाऊ। तब नीति में निपुण और शील सने सरलता और सुख के समुद्र श्री रामचंद्र जी वचन बोले, हे तात, परिणाम में होने वाले आनंद को हृदय में लगाकर समझकर तुम प्रेम बस अधीर मत हो। 2 मातु पिता ग्रो सामने सिख श्री धरि सुकरई शुभा, लहे उलाभ ते न जन्म कर न तरु जन्म जग जाय। जो लोग माता पिता गुरु और स्वामी की शिक्षकों को स्वाभाविक ही सिर चढ़ाकर उसका पालन करते हैं, उन्होंने ही जन्म लेके लाभ पाया है, नहीं तो जगत में जन्म व्यर्थ ही है। जो लोग माता पिता गुरु और स्वामी की शिक्षा को स्वाभाविक ही सिर चढ़कर उसका पालन करते हैं, उनका जन्म लेना लाभ पाया, नहीं तो जगत में जन्म व्यर्थ ही है। यानी भगवान श्री रामचंद्र जी समझाना चाहते हैं कि जो लोग माता पिता गुरु और शिक्षक का वाणी को ही अपने सिर धर के यानी अपने जीवन में उतार कर मानता है, उन्हीं का जीवन लाभपूर्ण है, नहीं तो जीवन व्यर्थ है। असजे अजान सनऊ सिख भाई, करऊ मातु पितु पद सेवकाई, भवन भर तोरे पुत्रोदन नाई, राम वृद्ध मम सुख मन माई। हे भाई, हृदय में ऐसा जानकर मेरी सीख सुनो और माता पिता के चरणों की सेवा करो। भरत और शत्रुघ्न घर पर नहीं है, महाराज वृद्ध है और उनके मन में मेरा दुख है। मैं बन जाऊं तुम हिले साथा, होई सवाई विधि अवध अनाथा, गुरु पितु मातु प्रजा परिवारो, सब कहु पर दुसहु दुख भारो। इस अवस्था में तुमको साथ लेकर बन जाऊं तो अयोध्या सभी प्रकार से अनाथ हो जाएगी। गुरु पिता माता प्रजा और परिवार सब पर दुख का दुसह भार आ पड़ेगा। रहु करऊ सब पर परितोषो, न तरऊ तात होई बर दोषो, जासो राज प्रिय प्रजा दुखारे। तुम यही रहो और सबका संतोष करते रहो, नहीं तो तात बड़ा दोष होगा, जिसके राज्य में प्यारी प्रजा दुखी रहती है वह राजा अवश्य नरक का अधिकारी होता है। रहु तात असी नीति विचारे, सुनत लखन भय व्याकुल भारी, सिराय बचन सुखी गए कैसे, परसत तोइन ताम रस जैसे। हे तात, ऐसे नीति विचार कर तुम घर रह जाओ। यह सुनते ही लक्ष्मण जी बहुत ही व्याकुल हो गए। शीतल बचनों से वे कैसे सूख गए, जैसे पालक के स्पर्श कमल सूख जाते हैं। उतरऊ नावत प्रेम बस गहे चरण कुलाई, नाथ दास मैं स्वामिनी तुम तजसत कत कह विसाए। प्रेम बख्श लक्ष्मण जी कुछ उत्तर देते नहीं बनता
उन्होंने व्याकुल होकर श्री रामचंद्र जी के चरण पकड़ लिए और कहा, हे नाथ, मैं दास हूँ और आप स्वामी हैं, अतः आप मुझे छोड़ ही दे तो मेरा क्या बस है। सिकने का गोसाई लागे आगमन अपनी कदराई, नरबर धीर धर मधुरी धारी, निगम नीति कहते अधिकारी। हे स्वामी, आपने मुझे सीख तो बड़ी अच्छी दी, पर मुझे अपनी कायरता से वह मेरे लिए आगम पहुँच के बाहर लगी। शास्त्र और नीति के तो ही वे श्रेष्ठ अधिकारी है जो धीर है और धर्म की धूरी को धारण करने वाले हैं। शेष परबो श्रेयो प्रतिपाला, मंदरौ मेरु किले ही मराला, गुरु प्रीतु मातु न जानो काओ, कहो सुभाओ नाथ पति आओ। मैं तो प्रेम प्रभु आपके सने में पला हुआ छोटा बच्चा हूँ। कई हंस भी मंदराचल या समेरु पर्वत को उठा सकते हैं। हे नाथ, स्वभाव से ही कहता हूँ, आप विश्वास करें, मैं आपको छोड़कर गुरु पिता माता किसी को भी नहीं जानता। जहाँ लगी जगत सने सगाए, प्रेति प्रेति निगम निजुगाई, मोरे सब एक तुम स्वामी, दीन बंधुर अंतर जामे। जगत में जहाँ तक स्नेह का बंधन प्रेम और विश्वास है, जिनको स्वयं वेदों ने गाया है, हे स्वामी, हे दीनबंधु, हे सबके हृदय के अंदर की जानने वाले, मेरे तो वे सब कुछ केवल आप ही है और मैं दूसरे को कुछ जानता भी नहीं हूँ। गुरु माता पिता सब मेरे लिए तो आप ही हैं। परम नीति उपदेश ताए, करति भुगति सुगति प्रिय जाई, मन क्रम वचन चरण रत होई, कृपा सिंधु परे हरि के सोई। धर्म और नीति का उपदेश तो उसको करना चाहिए जिससे कृति विभूषित ऐश्वर्य प्यारी हो, किंतु जो मन वचन और कर्म से चरणों ही प्रेम रखता हो, हे कृपा सिंधु, क्या वह भी त्यागने के योग्य है। हिंदु सुबंधु के सोने विरोध वचन बिने, समुझाए उर लाई प्रभु जानि सने हो सवित। दया के समुद्र श्री रामचंद्र जी भले भाई के कोमल और नवयुक्त वचन सुनकर वे और उन्हें स्नेह के कारण डरे हुए जानकर हृदय से लगाकर समझाया। मांगो विदा मातो सन जाई, आवो बेग चलो बन भाई, मुदित भय सुनि रघुबर बाने, भय लाभ बर गर बनिहाने। और कहे, भाई जाकर माता से विदा मांग आओ और जल्दी वन को चलो। रघुकुल में श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी वाणी सुनकर लक्ष्मण जी आनंदित हो गए, बड़ी हानि दूर हो गई और बड़ा लाभ हुआ। सियापति रामचंद्र भगवान की जय, पति महादेव की जय, सतगुरुदेव भगवान की जय, पवन सुत हनुमान की जय। ओम नमः पार्वती पति, हर हर महादेव, हर हर महादेव।